वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम ईमान है, ये मेरा होमवर्क का फर्स्ट टाइपिंग है। यस ईमान बेटा, एक क्वेश्चन आपसे पूछना है। आप हमें ये बताएं कि वॉलपेपर क्या होता है। वॉलपेपर, हाँ खैर, डेस्कटॉप पर लगी हुई पिक्चर वॉलपेपर कहलाती है। अब आप टाइप करना शुरू करें। शाबाश, ठीक है। शायद आपने ये क्लास पढ़ी है या नहीं पढ़ी। चलें जी, शाबाश। यस बेटा, टाइपिंग का टेस्ट है। सवाल को आप भूल जाएं और सिर्फ टाइप करके हमें दिखाएंगे आपका स्कोर क्या है। यस जी, शाबाश। ओह वेरी गुड, शाबाश बेटा। ये है जी 60 वर्ड पर मिनट। यस, शाबाश शाबाश बेटा, आपका स्कोर बहुत ही ज़बरदस्त है। हमें उम्मीद नहीं थी कि इतना स्कोर आएगा। शाबाश ईमान सकीना बेटा, वेरी गुड, कंग्रेचुलेशन। आपको 25/25 पूरे नंबर दिए जा रहे हैं। शाबाश।